एक आदमी 2009 में उस सुपरमार्केट में एक बड़े फ्रिज यूनिट के पीछे गिर गया जहां वह काम करता था। वह बुरी तरह फंस गया था, लेकिन फ्रिज की आवाज के कारण उसकी मदद की पुकार कोई सुन नहीं पाया। दिन बीतते गए और हफ्ते महीनों में बदल गए, लेकिन उसके लापता होने का कोई सुराग नहीं मिला। करीब 10 साल बाद जब ठेकेदार उस अब बंद पड़े सुपरमार्केट में काम करने आए, तो उन्होंने जब उस फ्रिज यूनिट को हटाया तो उसके पीछे उस आदमी के अवशेष फंसे हुए पाए।